हेलो व्यूअर्स, उम्मीद करता हूं आप सब सेहतमंद होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको खांसी का एक बेहतरीन कामयाब नुस्खा बताने वाला हूं, जिसके इस्तेमाल से आपकी खांसी बिल्कुल दूर हो जाएगी। चाहे सूखी खांसी हो, चाहे तर खांसी हो, चाहे किसी भी वजह से आपको खांसी हुई हो, इसके इस्तेमाल से आपकी खांसी 100% दूर हो जाएगी। और नुस्खा बहुत ही आसान, बहुत ही सरल नुस्खा है। आपको हर जगह, हर शहर में, गांव में, सब जगह आपको मिल जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे एक गुजारिश है कि आप वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें, जिससे इस नुस्खे में इस्तेमाल आने वाली हर जड़ी बूटी के बारे में आप जान लें कि कौन कौन सी जड़ी बूटी है और कितनी कितनी मात्रा में इसमें इस्तेमाल की गई है, प्रयोग की गई है। इसलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखें। नुस्खा जान लेते हैं। इसमें आपको लेना है सबसे पहली चीज बहेड़ा। बहेड़ा आपको बिना गुठली वाला लेना है, यानी कि इसकी गुठलियां निकाल कर फेंक देंगे। इसके बाद बहेड़े का वजन करेंगे। तो बहेड़ा आपको लेना है इसमें 50 ग्राम, काली मिर्च 50 ग्राम, लौंग 50 ग्राम और कत्था आपको लेना है 150 ग्राम। इन सब जड़ी बूटियों का आप बारीक चूर्ण कर लेंगे, यानी बारीक पाउडर कर लेंगे और उसको कपड़े में छान कर रख लेंगे। इसके बाद आपको इस पाउडर की गोलियां बनानी है। गोलियां बनाने के लिए इसमें पानी का इस्तेमाल न करके आप कीकर के क्वाथ का इस्तेमाल करेंगे। इसमें कीकर का क्वाथ धीरे धीरे मिलाएं, जिससे आप गोलियां बना सकें। कीकर के क्वाथ की मदद से आप इसकी चने के आकार की गोलियां बना लें और इनको छाया में सुखा लेंगे। थोड़ा सा मैं कीकर के क्वाथ के बारे में बता दूं। कीकर का क्वाथ यानी जिसकी सुबह सुबह गांव में लोग दतवन करते हैं, कांटे होते हैं इस पे सफेद सफेद, ये कीकर का पेड़ होता है। तो इसकी छाल आप ले आएंगे और 100 ग्राम छाल को 250 ग्राम पानी में बॉईल करेंगे। छाल के टुकड़े टुकड़े करके छेद के इसको 250 ग्राम पानी में बॉईल करेंगे और जब पानी 100 ग्राम रह जाए तो ये क्वाथ आपका तैयार हो चुका है। अब जान लेते हैं इन गोलियों का इस्तेमाल कैसे करना है। इन गोलियों को आपको खाना नहीं, इनको सिर्फ चूसना है। एक गोली मुंह में रखेंगे और चूस लेंगे। इसी तरह से दिन में 5-6 गोलियों को आपने दिन भर में चूसना है। इससे आपके गले की खराश, आपकी खांसी और आपके मुंह के छाले भी इससे दूर हो जाएंगे। वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।